तू घर पे बर्तन नहीं देती तू? धोती हूँ। क्या समझता है तू मेरे को नौकरानी बना लेगा? घर में बर्तन धोने का धोती है ना। तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आरसी ब्लॉग चैनल। हम लोग आ चुके हैं वापस एंड आज पूरा आधा घंटा वेट करा है इसने मेरे को। अभी निकल रहा हूँ बोलकर। और अभी हम लोग जा रहे हैं। मेरे को बहुत भूख लग रही है तो खाने जा रहे हैं। भूख लग रहा है, ये पार्टी दे रही है आपको। पार्टी कुछ नहीं गाइस, बस खाने जा रहे हैं। कुछ मिलेगा तो मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। इसका पैसा है तो खुद कुछ मिलेगा। तेरे को जो नहीं क्लोज करा। और पिछले वर्ष हम लोग जा रहे हैं। काफी दिन से कुछ ब्लॉग नहीं डाला था तो इसलिए सोचा एक छोटा सा ब्लॉग ही बना लेते हैं। थोड़े जोर से बोल भाई। इतना जोर से बोलो भाई, इतने जोर से बोलो। और ठंड इतनी लग रही है ना गाइस, कान ठंडे पड़ गए हैं मेरे। गाइस अब हम लोग पहुंच के कंटिन्यू करते हैं। अरमान तो जागे मैं मगर सो गया। बन गई मुसीबत पीछे पड़ी है, बेमारी है या ट्रेजेडी है। क्या होना था क्यों हो गया, लो चाहे उल्फत हो गया। खाना पड़ेगा, दिखाई दीजिए। सो गाइस वी रीच्ड, हम लोग पहुंच चुके हैं। 1 मिनट भाई गिर जाएंगे। do ba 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 do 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 a do ba do ba do do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do। अभी हमारा ऑर्डर बन तो थोड़ा कम है नहीं, इतना आदमी और मेरे को बहुत भूख लग रही है गाइस। से ज्यादा मेरे को भूख लग रही है। ऐसा मेरे को इधर खिलाएंगे, बहुत रहेगा। कितने लोग हैं सभी कुछ खिलाएंगे। तू हमेशा ऐसे ही करता है यार। ओके देन हम अपना ऑर्डर लेकर दिखाते हैं। कैसा लग रहा है इतने रात पे मेरे साथ आते हुए? फट रही है ब्रो इसकी। बोल रहा है ठंड लग रहा है, ठंड लग रहा है। वो लोग क्या सोचते हैं पता नहीं। गाली मत दे, वो मेरा लैंग्वेज है। ऑब्वियसली मैं इसी से प्यार दिखाती हूँ। क्या लाइन में लगने के लिए बोला ना? इसको शर्म ये गाइस बीच में घुस रहा है। उसने भी डोरेमोन डाला है, मेरे पास भी है घर पे। चोर है मेरा। ऐसा लग रहा है पेट में ठेस लगी, चूहों की रेस लगी, गला सूखे कुएं का पंप हुआ। गुड़ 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 बोलता हर अंग हुआ, हर तन में है भूकंप हुआ। और दिल का ताड़ हुआ, राई का पहाड़ हुआ, उड़ा चेहरे का भी है रंग हुआ। गुड़ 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 बोलता हर अंग हुआ, हर तन में है भूकंप हुआ। लाओ कोफ्ता, लाओ कोरमा, लाओ शोरबा, लाओ शर्मा, सारे उपवास भले नष्ट हो जाए। थोड़ी बिरयानी बुखारी, थोड़ी फिर नल्ली निहारी, ले आओ आज धर्म भ्रष्ट हो जाए। किचन से आवाज चिकन, टुकड़ो तू तेरी भूख का इलाज।
भूत की शक्ल के ही। हाय गाइस, कम टू बैक टू माय। छी छी का अंडा छी। दांत से पड़ रहा है। 18 लड़की पट जाएंगे अभी, इतना शक्ल में मेरे नहीं पटेंगे। ये भूत की शक्ल की देख लो कैसी है। इसका नाम आ गया। क्या क्या नाम तेरा? से गुस्सा मत दिला मेरे को, ऐसे गुस्सा चढ़ा हुआ है। गुस्सा किधर से गया? चुप हो जाके। ठीक है, मेरे को ये बता गुस्सा आता है किधर से? पता नहीं। मेरे को पता नहीं है गुस्से के बारे में। तो बाल ही टेस्ट कैसे है? फिर क्या, क्यों नहीं है? देख है ना, इनका बोला तो ब्रो अंडे वंडे सब डाले ब्रो, इसके लिए अजीब हो गए थे। अजीब कुछ नहीं, टेस्ट रहेगा। मैं बोली भाई कौन सा ऐसा रोल है? और सच्ची इतना टेस्ट है, बहुत प्यारा लग रहा है। कभी भी कमनर लिए तो ये देख लो। अभी हम अंदर बैठ के खाएंगे, सोचे नहीं चाहिए हमको, हम फुटपाथ पे खाने से इतना सुकून मिलता है। वाह, किसी को तेरा घर है ना। हमारा घर फुटपाथ है, हमारा घर यही है, हम इधर ही सोते, इधर ही बैठते। ये किधर रहती पता है? किधर के रहती तू? इसको कैसा फील हो रहा पता नहीं मेरे को, क्यों क्या हो रहा वो? क्यों इतना हिट किया? पता नहीं। सॉरी ब्रो, गाली दे रहा हूँ तेरे को, तो देखा अलग अलग बनाया। ये बट हीट करके दे देगी, थोड़ा ऐसे नॉर्मल दे, हीट करके दे दिया। बट बहुत गलत क्या ब्रो, कुछ भी क्या तू। ठीक है चलो, खाने के बाद मिलेंगे। कुछ भी बोलो, खाने के लिए नहीं हो रहा, सोच रहा हूँ फेंकूं या खाऊं, कुछ समझ ही नहीं आ रहा। तेरा कैसा? कुछ भी नहीं। मैं तो छूंगा तो तू गिफ्ट दे दूंगा अभी। वही तो, कैसे भी गाड़ी चलाना भी। क्या हुआ वो जब बना रहे थे तो हम लोग देख रहे थे, बहुत सारा है, बहुत फीलिंग ज्यादा है, देखकर ही पेट भर गया कि लाइक। अभी प्लान सोचा हूँ मैं, चिकन रोल का दुकान खोलूंगा, जो जो डाला है वीडियो पकड़ रहा हूँ। अब जाके सेम मैं भी रोटी बना के, जो जो डाल के, सब कुछ डाल के हम भी बना के सेल करेंगे अभी। ये मेरी पार्टनर है, देख लो इसको। मैं कैश में बैठे रहूंगा, ये सेल करेंगी। मैं कैशर हूँ, ये गरीब है, सेल करेगी। बर्तन धोने के लिए करेक्ट है, ये देख लो। तू घर पे बर्तन नहीं धोती तू? धोती हो क्या समझता है तू, मेरे को नौकरानी बना लेगा? घर में बर्तन धोने का धोती है ना, वो बता। तो वेस्ट करो कागज से बच रहा। नहीं हो रहा है, और इसमें क्या है? ठीक है चलो, गलत डाला है इन लोगों ने। अब मैं सोच रहा हूँ खाने के लिए तो हो रहा नहीं, खाई। ठीक है गाइस, अभी चल रहे घर पे, देख लो बंद हो चुका है, बंद हो चुका है ये शैतान ही, देख लो। अभी हम चल रहे, लो पकड़ लो। सबसे पहले ये बढ़ जा रही शैतान। कोई गाड़ी नहीं उठाने से पहले घर के पास में आ थोड़ी ईटी मटाउन लगे हूँ। कितना स्पीड में भगाना ना ब्रो तेरे को। अभी हमारा बहुत बहुत छोटा छोटा बच्चे लोग चाहिए हमको, बहुत सपना है हमारा। बर्फाश जाके गिर गए, क्या करें फिर? ब्लॉग फिनिश करते हैं। ओके गाइस, देन अब मैं घर के पास कॉल
ये खच्चर तो नहीं है। ओके गाइस, अपने घर के पास पहुंच के आपको गुड बाय बोलकर, सब मतलब बाय बोलकर फिर मैं अपने घर पे जाऊँगी। और आज से अपने घर जाएगा ना डिपेंडेंट एंड वी आर जस्ट गोइंग। मतलब मैं और आसिफ जब भी मिलते हैं ना, टाइम ही नहीं होता हम लोगों के पास। जल्दी जल्दी जो भी जल्दी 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 जल्दी, मतलब ऐसा लगता है कि बस 2 ही मिनट तो हुए आए हुए हैं, अब भी फिर से जा रहे हैं, ऐसा लगता है। अब भी तो आए थे ब्रो, 5 मिनट भी बैठे हम लोग, ऐसा लग रहा है मेरे को। मम्मी चिकन रोल खाने तक देरी। नहीं कहना Alright, it's okay. Let's go. कल आऊंगा मैं, नंबर प्लेट लेके जाऊंगा, गाड़ी का नंबर प्लेट लेके आऊंगा। इसके गाड़ी का नंबर प्लेट गुम हो चुका है, सो लेके जाऊंगा। लेके जाएगा। हेतु फ्री रहेगी तो लेके आगे। वो हेतु बोलता है। Okay guys, take a seat. तो guys, मैं पहुंच चुकी हूँ एंड हम भी अभी जाएंगे घर। थैंक यू तो नहीं बोलूंगी, थैंक यू थैंक यू गाइस टू वॉच आवर ब्लॉग एंड लाइक फॉलो सब्सक्राइब। वही बोलना सीख गई ना के तो बोलना सीख गए, अभी तक मैं सिखाया नहीं तो अच्छी कोशिश करूंगा। तेरे को नहीं आता है, मेरे को आता है बोला, फिर भी अनजाने ब्रो में कोशिश करूंगा ब्रो, जितना बोल। मैं सीखूंगा। बोल। सरप्राइज करो ब्रो, ये सीख गई ब्रो, मेरे को आता है पहले से। ठंडा फिर और जो- क्या बनाती थी वारे। तेरे को नहीं आता था ना, इसलिए मैं भी वैसे रख ओ, करती अच्छा ऐसा। एंड कितना दूसरा चीज है, मेरे को भी पहले नहीं आता था, जब भी फेमस हो गया था सब तब सीखी मैं। ओके गाइस, अब ठीक है, मस्ती चलो। बहुत हो गई, लेट हो गया है, तुमको घर जाना है, तू भी घर जाना, घर जाकर मैसेज डालना। ओके बाय गाइस, इस ब्लॉग में मिलेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।